गैस कब से बनता है ये आपको? पहले से ही। पहले से ही बनता है। देखिए ये बहुत गैस सालों भी से। खत्म होगा और ये चेहरा जो खराब हो गया ना आपका, ये भी ठीक हो जाएगा, बहुत अच्छा हो जाएगा चेहरा। ठीक है। हाँ गैस ज्यादा ही बनता है हाँ ना गैस मेरा। ज्यादा बनता है, तो गैस का हम ट्रीटमेंट देते हैं, ठीक है। बिल्कुल सॉफ्ट छोड़िए, बॉडी को सॉफ्ट छोड़िए। चेक करिए, दबा के देखिए पेट में, उठ के देखना। ठीक है, अभी तो नहीं हो रहा है, हम्म, कुछ भी नहीं हो रहा है। लगा देखो, हम्म। अच्छा लगा, ठीक।